सर्दी में रोज पी लेंगे कीवी गाजर का आयुर्वेदिक जूस तो 5 बीमारियां आपसे दूर ही रहेंगी। सर्दी के मौसम में शरीर की इम्यूनिटी कमजोर हो जाती है, जिससे बार बार सर्दी, खांसी और जुकाम हो जाता है। आयुर्वेद के अनुसार कीवी और गाजर का ताज़ा जूस शरीर को अंदर से गर्म रखता है और ताकत देता है। कीवी में मौजूद विटामिन सी गले के इन्फेक्शन से बचाता है, जबकि गाजर खून को साफ करके फेफड़ों को मजबूत बनाता है। इस जूस के नियमित सेवन से आप इन बीमारियों से बच सकते हैं, बार बार सर्दी, जुकाम, गला बैठना, कमजोर इम्यूनिटी, थकान और शरीर दर्द। इसे सुबह खाली पेट आधा गिलास कीवी गाजर का जूस पिएं, ऊपर से 1 चुटकी काली मिर्च खाएं। लेकिन अगर इसमें एक खास देसी चीज़ मिला दी जाए तो इसका असर दोगुना हो जाता है। वो क्या है, हमें कमेंट में बताइए।